हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल टेक विथ नीरज। क्या आपका भी बजट कम है और आप चीपेस्ट प्राइस में कीबोर्ड एंड माउस बाई करना चाहते हैं तो आज की वीडियो आपके लिए है, क्योंकि मैं आपके लिए लाया हूं जेब्रॉनिक्स का जुड़वा 750। तो वीडियो में आगे चलने से पहले इस वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और मैं इस वीडियो में आपको बताने ये भी वाला हूँ कि कैसे आप इस माउस और कीबोर्ड को अपने मोबाइल से कनेक्ट कर सकते हैं। तो वीडियो में आगे चलने से पहले इसका कुछ इंट्रोडक्शन देख लेते हैं जो इसके बॉक्स पे ही दिया हुआ है। तो गाइस, जैसे आपको पता है कि ये जेब्रॉनिक्स का जुड़वा 750 है एंड कीबोर्ड एंड माउस कॉम्बो है। चलते हैं आगे और यहाँ पे आपको रुपए की देखने को मिल जाता है एंड 1.2 केबल लेंथ मिल जाता है आपको, 1200 DPI का माउस मिल जाता है और देखने में तो बहुत ही अच्छा लग रहा है यहाँ पे। और पीछे कुछ इंट्रो दिया हुआ है इसका। ये USB कनेक्टेड है, मतलब USB वायर है इसमें और 104 कीज है इसमें एंड माउस में 3 बटन्स है एंड प्लग प्ले दोनों में सेम है एंड डबल कीज दी हुई है हमारे कीबोर्ड में एंड एक्यूरेट ऑप्टिकल सेंसर ये माउस में है और 1.1 केबल लेंथ है जो भी है। और प्राइस यहाँ पे 699 दिया हुआ है। मैंने इससे बाई किया था 399 में। गाइस, इसका प्राइस अप डाउन होते रहता है तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। आप जैसा भी हो आप किसी प्लेटफॉर्म से ले सकते हो। इसका प्राइस अप डाउन होते रहता है, आप देख कर ले लेना। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं इसका लिंक दे दूंगा, आप चाहो तो वहाँ से जाके खरीद सकते हो। गाइस, चलते हैं और इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। जुड़वा 750 का ये है हमारे पास, बहुत ही अच्छा है। मैं इसे निकाल लेता हूँ और इसको बॉक्स को साइड में करते हैं, इस पन्नी को निकालते हैं और देखते हैं कैसा है। डबल कीज दी हुई है कि नहीं इसमें। तो गाइस, इसमें 100, जैसा कि आप जानते हैं कि 104 कीज हैं इसमें और डबल कीज दी हुई है। यहाँ पे शिफ्ट डबल दिया हुआ है, इंटर यहाँ दिया हुआ है, कंट्रोल दिया ही हुआ है। यहाँ पे सारी कीज डबल दी हुई हैं। तो गाइस, और 104 कीज है। अगर आपको नहीं पता कि यहाँ की लाइट्स कहाँ से जलती है तो मैं आपको बताता हूँ कि यहाँ की लाइट्स जलती कहाँ से। अगर यहाँ पे कैप्स लॉक करेंगे तो यहाँ पे यहाँ वाली लाइट जल जाएगी और यहाँ पे नंबर लॉक करेंगे तो यहाँ की लाइट जल जाएगी। और माउस देख लेते हैं। माउस भी बहुत ही अच्छा लग रहा है। बॉक्स पे लिखा हुआ है कि ये 1200 DPI का माउस है और अच्छा है, अच्छा खासा 3 बटन्स है इसमें। तो गाइस, अब मैं बताने वाला हूँ आपको कि कैसे आप कीबोर्ड और माउस को अपने फ़ोन से कनेक्ट कर सकते हैं। तो गाइस, इसके लिए आता है OTG। ये आपको आसानी से मार्केट में अवेलेबल मिल जाएगा आपको। ये 15 से 20 रुपये का आता है। अगर आप इसको वायर वाला लेंगे तो वायर वाला आपको 40 रुपये में मिल जाएगा। तो गाइस, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नया हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।